दोस्तों, अगर आप इस मशीन में इस सॉस और आलू को डालकर घुमाओगे तो इसके दूसरे तरफ से चिप्स निकलेंगे। लेकिन इस बंदे को इस वीडियो पर जरा भी यकीन नहीं होता। तब ये भी सेम मशीन को ऑर्डर कर देता है और एक आलू और सॉस को ले आता है और इस मशीन में आलू को डालकर सॉस डाल देता है। अब देखना ये है क्या सच में इसमें से चिप्स निकलेंगे या नहीं। लेकिन उसे देखने से पहले एक तरफ है माँ और दूसरी तरफ है पैसा। आप दोनों में से क्या पसंद करोगे? मेरी तरह माँ को पसंद करने वाले लोग ही इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। और देखो, इस तरह से वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करके रीमिक्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यूज दिस साउंड पर टाइप करोगे तो कुछ ऐसा मैजिक